तो फ्रेंड अगर आपके पास भी रियलमी सी अकाउंट का फ़ोन है, जो आप रियलमी सी अकाउंट होता है, उसमें आपको साउंड से रिलेटेड कोई आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, तो इस वीडियो में आप लोग को हम बताने वाले हैं इसको कैसे आप लोग को सही करना है। इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं। क्यों दोस्तों, रियलमी सी जो अकाउंट फ़ोन होता है उसमें काफ़ी आपको एरर देखने मिलते हैं, अकाउंट बाउंड जो भी है, इसमें आपको काफ़ी साउंड से प्रॉब्लम रिलेटेड देखने को मिलता है। तो इस वीडियो में आप लोग को हम बताने वाले हैं इसको आप लोग कैसे ठीक करना, आपको 110% आपको ठीक करके दिखाने वाले हैं। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है आप लोग वीडियो को एंड तक देखें और मेरे को आप लोग सब्सक्राइब कर लें फ्रेंड। तो सिंपली क्या करना है, सबसे पहले इसको आप लोगों को ठीक करने के लिए आपको 2-3 ट्रिक बताएंगे। आपको सबसे पहले फ़ोन सेटिंग में चले आना। तो जिस तरह फ़ोन सेटिंग में चले आएंगे तो आपके सामने इस तरह इंटरफेस देखने को मिलेगा। हम थोड़ा सा लॉक को यहाँ से हम खोल लेते हैं फ्रेंड। तो आपके सामने इस तरह आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आप लोग को स्क्रॉल न करना, जिससे आप लोग स्क्रॉल न करेंगे तो नीचे एक ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिलेगा। आप स्क्रीन पर देख पर एक ऑप्शन आपको देखने मिलेगा, आपको यहाँ एडिशनल सेटिंग। तो सिंपली आपको एडिशनल सेटिंग सेक्शन पे इस पे आप लोग को टच कर देना फ्रेंड। तो जैसे आप लोग एडिशनल सेटिंग पे टच कर देंगे तो आपके सामने इस तरह इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसके बाद एक ऑप्शन आपको यहाँ देखने मिलेगा, आपको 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 एसेसिबिलिटी का। सिंपली इस पे आप लोग को टच करना। तो जैसे आप लोग एसेसिबिलिटी सेक्शन पे आप लोग टच कर देंगे तो ये आपको देखने मिलता है हेयरिंग, इस पे आप लोग को टच करना है। तो जैसे आप लोग हेयरिंग सेक्शन पे टच कर देंगे, सबसे पहले इसको आप लोग को, अगर यहाँ है तो आपको बहुत कम साउंड आएगा, यहाँ भी है तो कम ज़्यादा आएगा। तो इसको आप लोग को बीच में रखना है। आप स्क्रीन पर्दे पर आपको बीच में रखना है। ये दोस्तों आप इसको इतना आप लोग यहाँ से बढ़ा सकते हैं, ऑटो बैलेंस इसको यहाँ से इतना बढ़ा सकते हैं। और ये ऑफ है, इसको आप लोग को ऑन करना है। यहाँ आपको चलिए ना, और इसको आप लोग को अगर ऑन है तो सिंपली इसको आप लोग को ऑफ कर देना है। इसके बाद यहाँ से आप लोग को बैक आना है। जिससे आप लोग को बैक आ जाएंगे, यहाँ से एक ऑप्शन आपको देखने मिलेगा, आपको साउंड। सिंपली हम सर्च करते हैं साउंड। आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं साउंड, SOUND, हम साउंड लिख के सर्च कर लीजिए। ये साउंड वाइब्रेट है। सिंपली आपको इस पे आप लोग को टच करना है। साउंड सेक्शन पे टच करेंगे तो सिंपली क्या करना है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसको यहाँ से आप लोग को फुल कर देना है। इस सब पूरा साउंड को यहाँ से बढ़ा सकते हैं। आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ में वर्क नहीं कर रहा है। सिंपली क्या करना है, इसको यहाँ से आप लोग को बढ़ाना है, फुल कर देना है। इसके बाद आप लोग को इधर कुछ नहीं करना है, यहाँ से बैक आना। अब इसको ऐसे बढ़ाएंगे तो यहाँ से चले आना, या 3 डॉट पे आना है और यहाँ से सबको फुल है तो सिंपली इसको आप लोग को बढ़ाना। तो इसे हम बढ़ा देंगे, यहाँ से आप लोग को बैक आएंगे। तो हम जैसे इतना करेंगे तो आपको रियलमी फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा। आपको 110% प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो फ्रेंड आई होप वीडियो को हेल्पफुल लगा होगा। तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, क्योंकि दोस्तों इस तरह का वीडियो अपलोड होते रहता है। और आपको कोई प्रॉब्लम आप लोग कमेंट करें, हम आपका कमेंट पढ़ के उसको जवाब देंगे। तो चलते हैं, वीडियो को एंड करते हैं। तो आपसे हम अगली नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद। और आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और आप लोग अभी तक मेरे चैनल पे नहीं हैं तो सब्सक्राइब बिल्कुल, क्योंकि इससे वीडियो यहाँ अपलोड होते रहता है फ्रेंड।